संबलपुर टाउन थाना पुलिस द्वारा व्यापक परिमाणर कफ सिरप और निशा टैबलेट जबत बेआईन कफ सिरप और निशा कारोबार अभियोग में संबलपुर टाउन थाना पुलिस मुख्य अभियुक्त सह 4 जन को गिरफ्त करेছে। एमानंकठारु 183 बोतल लूज कफ सिरप 250 बोतल सील कफ सिरप 40टी निशा बटिका 3टी मोबाइल और 3टी मोटरसाइकेल जबत करेছে पुलिस। अभियुक्तों विरोध में एनडीपीएस एक्ट अनुसार मामला रुजु करा जायछि। सेभଳି गत 22 तारिख में गोविंदपुर पिंडापथर अंचल में डकायती घटना 2 जन डकायत को गिरफ करा जायथिबा सूचना दैछन्ति एसपी। लीडरशिप रे आमे सेथरे 4 लोकों को धरिलु एंड ह्यूज क्वांटिटी ऑफ कोरेक्स आमे सीजर कलु। ये संबलपुर टाउन रे गतकाली आमरो गोटे भलो टिप ऑफ ऊपर रे आमे गोटे स्पेशल स्क्वाड को स्पेशल टीम को एंगेज करिथिलु। टाउन आईआईसी इंकरो लीडरशिप रे आमे सेथरे 4 लोकों को धरिलु एंड ह्यूज क्वांटिटी ऑफ